HP लेजर ये 1020 प्रिंटर है। इसमें एक प्रॉब्लम आ रहा है। चलिए मैं पावर केबल लगा के प्रिंटर को ऑन करता हूँ, फिर वो प्रॉब्लम दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम कर रहा है। ये देखिए काफी तेज नॉइस कर रहा है। तो चलिए प्रिंटर को ओपन करते हैं, उसके बाद फिर प्रॉब्लम को फाइंड करते हैं कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है। इसका जो यहाँ पे स्क्रू रहता है ये टूटा हुआ है, देखिए स्क्रू भी निकला है, तो स्क्रू को खोलने की जरूरत नहीं पड़ा। अब पीछे का कवर निकला है। प्रिंटर को चलिए एक बार फिर से ऑन करता हूँ। तो चलिए मैं इसका जो पेपर पिकअप असेंबली है ये वाला, इसको ओपन करके देखते हैं और प्रॉब्लम को फाइंड करते हैं। एक्चुअली वो प्रॉब्लम आ कहाँ से रहा है, अभी तो मेरे को यहीं से समझ में आ रहा है, क्योंकि ये इसका जो क्लच गियर लगा है यहाँ पास, ये देखिए ये स्लिप कर रहा है। तो चलिए मैं इसको ओपन करके देखता हूँ। चलिए इसको बाहर करते हैं। ये देखिए बाहर हो चुका है ये। इस जगह से प्रॉब्लम आ रहा था, मैं इसको यहाँ से अलग ही कर लूंगा इसको। जो पेपर पिकअप असेंबली है इसको हम अच्छे से क्लीन करेंगे और ये गियर को प्रॉपर फाइंड करेंगे। इसमें का प्रॉब्लम हो सकता है ये जो गियर का पीस है ये वाला, इसका ये घिस गया हो। चलो हम देखते हैं। सबसे पहले चलिए हम इसका जो गियर असेंबली है इसको ओपन करके देख लेते हैं इसका कंडीशन कैसा है। यहाँ से भी प्रॉब्लम आ सकता है, तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप इसका जो प्रॉब्लम है उसको फाइंड करना है। तो चलिए मैं इसका जो गियर असेंबली है इसको खोल लेता हूँ। यह है पूरा इसका गियर असेंबली। इसमें का ग्रीसिंग वगैरह सब सूख गया है, हम ग्रीस भी लगाएंगे। खुला है तो सब प्रॉपर इसका सर्विसिंग करेंगे। सबसे पहले मैं इसका जो तीत है उसको देख लेता हूँ, गियर का तीत।
मेरे को ओवरऑल सही समझ में आ रहा है। इसका गियर वगैरह सब क्लियर है। जो प्रॉब्लम आ रहा था वो पेपर पिकअप असेंबली से ही आ रहा था, कंफर्म है। इसी में से नॉइज आ रहा था बहुत तेज। इस जगह से इस जगह से नॉइज आ रहा था। तो सबसे पहले हम गियर का ये ग्रीसिंग वगैरह कर लेते हैं, उसके बाद फिर इसको देखते हैं। तो चलिए मैं इसको कपड़े की मदद से इसको क्लीन कर लेता हूँ। जो गियर असेंबली है ये पूरा सेट हो चुका है। अब चलिए हम इसका जो ये कवर है, ये कवर को पैक कर लेते हैं। हालांकि प्रॉब्लम इसमें नहीं था, मैं ओपन किया था इसलिए थोड़ा सा इसका सर्विसिंग कर दिया, ग्रीसिंग वगैरह। प्रॉब्लम किसी और जगह से है। इसका ये जो फ्यूजर असेंबली है ये भी थोड़ा हल्का जाम चल रहा है, तो इसको भी निकाल के देखेंगे। पहले हम ये पेपर पिकअप असेंबली देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो असेंबली है इसको क्लीन करेंगे। चलिए जो गियर है पेपर पिकअप असेंबली का, इसको निकाल लेते हैं बाहर। इसको निकालने के लिए सबसे पहले इसको निकालना पड़ेगा, तभी ये बाहर आएगा। तो ऐसे निकाल लेना है। गियर में कोई खराबी नहीं है, हल्का डस्ट है। चलिए हम क्लीन करके फिर से इसी को लगाएंगे और फिर इस गियर को देख लेते हैं। ये भी ठीक है।
कुछ नहीं, चलिए हम इसमें ग्रीस करते हैं, ग्रीसिंग करते हैं। ये लॉक दिया रहता है, लॉक को ऊपर के साइड ऊपर उठाना है और इधर ऐसे पुश करना है, ये निकल आएगा। यहाँ पे ग्रीसिंग करना है अपने को, इस जगह पे। फिर ऐसे ही इसी साइड करना है, इस साइड इसी टाइप से। तो इसको भी निकाल लेता हूं मैं, ऐसे खिसका देंगे ये बाहर आ गया देखिए। चलिए हम इसमें ग्रीस लगा लेते हैं। इन्हीं सब छोटे छोटे प्रॉब्लम की वजह से इसमें नॉइस का या फिर और कुछ पेपर जाम ये सब दिक्कत आते रहता है। तो ये कॉमन सर्विस जरूरी रहता है इसमें प्रिंटर में। ये लग चुका है। इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। ये पेपर गाइडर रोलर होता है, जो कि पेपर को आउट करते समय ये गाइड करता है, मतलब सपोर्ट करता है बाहर निकलने के लिए। वो रोलर है ये। ये देखिए लग गया। ये जो हम गियर निकाले थे, ये वाला और ये, फिर से हम इसको साफ करके वैसे ही लगा देंगे। हल्का इसमें डस्ट वगैरह आ गया है। लगाते समय सबसे पहले यही गियर लगेगा इसमें। ये देखिए लग गया। उसके बाद ये स्प्रिंग जाएगा इसमें, स्प्रिंग के बाद ये जाएगा। ये देखिए बैठ गया। कभी कभी इसका भी फॉल्ट रहता है, तो देखते हैं लगा के। यदि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर इसको भी चेंज करके देखेंगे। ओवरऑल इसका सर्विसिंग हो चुका है। अब चलिए इसमें का जो फ्यूजर यूनिट है इसको देख लेते हैं। तो इसको भी निकाल लेंगे फ्यूजर यूनिट को। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है फ्रेंड्स, बाकी इसमें पूरा सॉल्यूशन बता दिया। चलिए इसको ओपन कर लेता हूं मैं। इसमें जो प्रेशर रोलर लगा है देखिए, इसको मेरे को चेंज करना पड़ेगा, ये काफी डैमेज हो चुका है। ये देखिए, मैं इसको चलिए ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखो प्रेशर रोलर का हालत देखो।
काफी खराब हो चुका है, चेंज करना पड़ेगा मेरे को। इसका बुश का कंडीशन काफी हद तक ठीक है, पूरा ही ठीक है, चलेगा, काम करेगा अभी। टेफ्लॉन वैसे चल सकता है अभी। देखिए न्यू प्रेशर रोलर, इसको हम इसमें लगाएंगे। तो लगाने से पहले ये जो गियर है, ये वाला, इसको निकाल के हम इसमें लगाएंगे। ये देखिए लग गया। अब चलिए हम टेफ्लॉन को लगा लेते हैं। टेफ्लॉन को लगाने से पहले ये जो हीटर है, हीटर को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। ये अच्छे से क्लीन हो चुका है। अब चलिए हम ये टेफ्लॉन को क्लीन कर लेते हैं, इसको। टेफ्लॉन को क्लीन करने का सबसे बढ़िया टेक्निक है ये। ऐसे पेपर का रोल बनाओ और फिर इसके अंदर डालो। ये देखिए, ये पूरा अंदर से क्लीन हो चुका। अब चलिए हम इसमें ग्रीसिंग कर लेते हैं। जो फ्यूजर यूनिट है यहाँ पे, ये हीटर के पास यही वाला ग्रीस यूज करें। ये हाई टेम्परेचर ग्रीस ग्रीस होता है, तो इसी का यूज करें। और दूसरा ग्रीस ग्रीस का यूज ना करें, नहीं तो ये फिर प्रॉब्लम करता है। तो इस चीज का जरूर ध्यान दें। ये जो टेफ्लॉन का ये ब्लैक वाला एरिया है, ये देखिए पट्टी, इसको इस साइड करना है। ये देखिए, ये जो यहाँ पे लगता है टेफ्लॉन का, ये प्रेशर रोलर का जो गियर है यहाँ पास, ये प्लास्टिक, ये रबर का गियर रहता है जो इसको सपोर्ट करता है घूमने में। तो चलिए मैं इसको लगा लेता हूँ। ये देखिए लग चुका है। अब चलिए इसमें फिट करते हैं फटाफट। ये लग गया।
चलिए अब फटाफट इसमें फिट कर लेते हैं। पेपर पिकअप असेंबली है उसको लगा लेते हैं। ये अच्छे से बैठ चुका है, इसमें जितने भी स्क्रू लगे थे उसको लगा देते हैं। ये देखिए इसका स्क्रू लग चुका है। अब हम ये केबल को फटाफट लगा लेंगे। हल्का हल्का ग्रीसिंग हम यहाँ पे कर देंगे। ये लग गया। ये देखिए केबल भी लग गया। मैं चलिए प्रिंटर को एक बार ऑन कर लेता हूँ, देखते हैं क्या वही प्रॉब्लम है कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ये देखिए कोई नॉइस नहीं आ रहा, प्रॉपर चल रहा है। ये देखिए तो ओवरऑल हमारा जो प्रिंटर है ये ठीक हो चुका है। एक बार हम इसमें कार्टेज लगा के देखेंगे कार्टेज में सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो चलिए मैं इसमें कार्टेज लगा लेता हूँ। सबसे पहले मैं इसमें पेपर पिकअप रोलर को लगा लूंगा। ये देखिए रबड़ वाला, इसको लगा लूंगा क्योंकि ये सही पोजीशन में आ चुका है लगने के लिए। ये देखिए लग गया। अब हम इसमें जो कार्टेज है कार्टेज को लगा लेंगे। अब हम फिर से प्रिंटर को ऑन करेंगे। प्रॉपर चल रहा है। ये देखिए तो ओवरऑल मैंने कुछ नहीं किया, इसमें का जो प्रेशर रोलर और फिर प्रेशर रोलर बस को चेंज किया हूँ। बाकी ओवरऑल ग्रीसिंग किया हूँ, मतलब कॉमन मेंटेनेंस। तो जो हमारा ये बहुत तेज आवाज कर रहा था वो आवाज बंद हो चुका है।
तो ऐसे अपने प्रिंटर का ओवरऑल मेंटेनेंस कर सकते हैं। इसमें कॉमन प्रॉब्लम था ये टेफलॉन बोल रहा हूँ, प्रेशर रोलर का थोड़ा सा प्रॉब्लम था। ये देखिए हल्का ये जाम चल रहा था, ये जो फ्यूजर यूनिट है। और फिर इसमें ग्रीसिंग का ही दिक्कत था, यहाँ पे फंस रहा था। जो जो इसका पेपर पिकअप असेंबली है ये थोड़ा जाम हो रहा था, तो मैंने यहाँ ग्रीसिंग वगैरह कर दिया तो ये क्लियर चलने लगा। तो ऐसे अपने प्रिंटर का ओवरऑल मेंटेनेंस करके, कॉमन मेंटेनेंस करके अपने प्रिंटर को ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सपोर्ट जरूर करना। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।